थैंक यू, आई होप आई विल। इट मीन्स शुक्रिया, मुझे उम्मीद है मैं एंजॉय करूंगा। नंबर 2, आई एम गोइंग टू गिव इट माई बेस्ट एफर्ट। इट मीन्स मैं इसको अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास देने जा रहा हूँ। नंबर 3, थैंक्स, आई होप योर्स इज इक्वली एंजॉयबल। इट मीन्स धन्यवाद, मुझे उम्मीद है आपका भी इतना ही मजेदार दिन होगा। नंबर 4, थैंक्स, आई प्लान टू एंजॉय द रेस्ट ऑफ 2022। आई होप यू डू टू। इट मीन्स